अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज जरेज और आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आप सिंगिंग के वक्त सबसे बड़ी मिस्टेक्स कौन सी करते हैं। जब मैं छोटा था और स्कूल में नात पढ़ता था या किसी इस तरह किसी और फंक्शन में नात पढ़ता था, तो अक्सर मुझे लोग कहते थे कि अपनी टोन को ऊंचा करो, अपना जो है आवाज को ऊंचा करो। तो मैं जो है उनकी खातिर, क्योंकि मैं छोटा था, मुझे उस चीज का तब इस बात का नहीं पता था, तो मैं टोन को ऊंचा कर देता था, आवाज को ऊंचा कर देता, तो ऊंचा गाने लग जाता था। उसमें क्या होता था कि जो मेरी क्वालिटी होती थी, जिस टोन में मैं गा रहा होता था, वो मेरी खराब हो जाती थी। अब जब हाई टोन में मैंने जाना होता था, वो मेरे लिए मुश्किल हो जाता था, क्योंकि मैंने तो उसी टोन में शुरू किया होता था जिस टोन में मेरे लिए सबसे आसान है। और आप किस टोन में गाते हो उसके लिए आप मुसलसल टोन ढूंढो। देखिए अभी जैसे मैं आपके सामने डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ। आज जाने, एक ये हो गया, आज जाने, फिर एक और हो गया, आज जाने की जिद ना करो। इससे भी ऊंचा फिर जा सकते हो आप, आज जाने की जिद ना कर। देखिए जिस तरह मैं ऊंचे जाऊंगा, फिर उस हिसाब से मेरे अपने गलों को उस तरह ही ऊंचा लेके भी जाना है। तो ये जिस टोन में है उस टोन में मैं गाऊंगा जिसमें आसान है मेरे लिए। आज जाने की जिद ना करो, आज जाने की जिद ना करो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, आज जाने की जिद ना करो। अब फर्ज करें मैंने अगर हाई टोन में शुरू किया होता तो फिर मेरे लिए आगे मुश्किल हो जाता। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो मैंने फेस की है खुद, और मैंने बड़ी मुश्किल से ये बात सीखी है कि जब मैं अचानक से मुझे कोई कहता था भाई गाना शुरू करो, अगर तुम बहुत अच्छा गाते हो गाओ, तो कभी स्कूल में या किसी रास्ते पे कोई मुझे पहचान देता था तो मैं अचानक गाने लग जाता था, और मुझसे वो टोन नहीं होती थी। वो अचानक से मुझसे बिल्कुल परफेक्शन मांगते थे, मुझसे वो टोन नहीं होती थी। क्योंकि गाना गाने के लिए आप कर लेते हो, मतलब एकदम से गा लेते हो, लेकिन अगर अपनी आवाज को ऐसे रखना चाहते हो कि आप अच्छा गाते हो, अच्छा गाना चाहते हो, या अपनी आवाज को, जो अपने गले को खराब नहीं करना चाहते, तो आपको गाना गाने से पहले, शुरू करने से पहले, कंसर्ट जो भी है शुरू करने से पहले आपको वार्म अप करना चाहिए। आपके गले का जो है यहाँ पर भी मसल्स हैं, और ये बिल्कुल बाकी जिस्म की तरह है। जब आप कोई मैराथन करते हो, मैराथन आपने भागना है या आपने कोई स्पोर्ट शुरू करना है, क्रिकेट, फुटबॉल, जो भी आपने शुरू करना है, अगर आप वो शुरू करते हो उससे पहले आपने वार्म अप करना है। अगर आप डायरेक्ट भागते हो तो आपको जिस्म को भी नुकसान देता है और आप उस तरफ फुल पोटेंशियल तक भाग भी नहीं सकते। तो यही काम गलों का भी है। जब आप सिंगिंग शुरू करते हो तो जैसे ही आप उसको वार्म अप करते हो तो आप अपनी फुल पोटेंशियल तक जा सकते हो। तो सबसे पहले आप वार्म अप करो। गलों को वार्म अप कैसे करते हैं, आप काफी सारी वीडियोस यूट्यूब पे पड़ी हुई है, आप जाके यूट्यूब पे सर्च करें कि हाउ टू वार्म अप योर थ्रोट बिफोर सिंगिंग, या कुछ भी इस तरह आप सर्च करो तो बहुत सारे लोगों ने दिया, और आप उस तरह, लेकिन कोई भी तरीका जो आपको बेहतर लगता हो, हल्की हल्की। मैं क्या करता हूँ, मैं वार्म अप के लिए बस हल्का हल्का गाने लग जाता हूँ, मुख्तलिफ टोन्स, और इस तरह हल्का हल्का, मतलब एकदम से बिल्कुल शुरू नहीं हो जाता फुल प्रेशर से, हल्का हल्का, फिर आहिस्ता आहिस्ता इस तरह ही अगले टोन में जाता हूँ और आहिस्ता आहिस्ता इस तरह। फिर तो उस हिसाब से फिर मेरी आवाज जो है मुझे काफी कंट्रोल होता है। तो वार्म अप बहुत ज्यादा जरूरी है आपके गले के लिए जैसे ही आप शुरू करते हो। और कभी कभी जब आप गाते हो तो आपसे बिल्कुल नहीं होता, आप कहते हो यार क्या हो गया मेरे गले को, मुझसे गाया क्यों नहीं जा रहा। वो इस वजह से होता है कि कभी कभी आप अगर जो जो रात पहले या एक दिन पहले आप चीखा हो या ऊंची आवाज से बात की हो या गले पे कोई प्रेशर डाला हो, तो आपकी जो है गले थोड़े थके हुए होते हैं। तो जब थके हुए होते हैं तो आप उस टोन को रीच नहीं कर सकते। तो सेम आपने कभी ये खुद भी देखा होगा, रोज आप सेम तरीके से नहीं गा पाते, रोज आप सेम टोन में नहीं गा पाते, क्योंकि कभी कभी आपके गले थके होते हैं। कभी कभी आप गाने से पहले कुछ मीठा खा लेते हो या कुछ ऐसा खा लेते हो जिससे आपके गले जो है उससे सही आवाज नहीं निकल पाती, या कोई खट्टा या कुछ भी इस तरह खा लेते हो जो आप कोशिश करते हो लेकिन आपकी आवाज उस तरह नहीं निकल पा रही होती। तो इस चीज को ख्याल किया करें कि आपका गला उस वक्त किस तरह है। तो इसी वजह से वार्म अप भी जरूरी है, क्योंकि अगर आपका गला थका भी हो तो आप थोड़ा सा वार्म अप करके थोड़ी सी देर तक, तो आपका जो है थोड़ा बहुत बेहतर हो जाता है। फिर उसके अलावा दूसरा मसला है कि जिस की में जो गाना गाया होता है, अब अभी जैसे आप कोई गाना सुनते हैं नेट पे, कोई भी अरिजीत सिंह का गाना या किसी और का, और वो जो है किसी और स्केल में गाया होता है, और आप उसी स्केल तक पहुंचते हो, उसी स्केल में गाना चाहते हो, और आपसे नहीं गाना होता तो आप स्केल कम कर देते हो। तो इसमें कोई मसला नहीं है। स्केल अगर आप जिस स्केल में आपको, जिस की में आपको आसानी होती है उसी की में गाओ,
क्योंकि अगर आप, जैसे मैंने पहले कहा कि सबको अब आवाज अच्छी आनी चाहिए। अगर आपकी अगर टोन उस तरीके से नहीं, जिस तरह ओरिजिनल उस तरह होनी भी नहीं चाहिए। आप वो नहीं बनना चाह रहे, आप अरिजीत सिंह नहीं बनना चाह रहे। आपने अपनी टोन में, अपनी लेवल में अच्छी आवाज निकालनी है, तो आप उसी की में करें जिसमें आप कर सकते हैं, और उस की में करें जिसमें आप बिल्कुल अच्छे हैं। तो अगर की को आप हल्का सा नीचे करें तो इससे कोई ज्यादा प्रॉब्लम मेरे हिसाब से नहीं है। काफी सारी इस तरह मिस्टेक्स हैं जो हम करते हैं, तो इनको जो है अगर हम हल्का हल्का स्टेप बाय स्टेप कवर करें तो आपकी आवाज बहुत अच्छी हो जाएगी। आपकी आवाज जो है सिंगिंग मिस्टेक को हटा लें तो बहुत जबरदस्त हो जाएगी। तो ये मिस्टेक्स जो मैंने आपको अभी बताई है, आप अभी जाएं और इस चीज को ट्राई करें। यही चीजें जो मैंने आपको बताई है इसको अप्लाई करें, और उसके बाद अगर आपका कोई असर पड़ता है, आपकी सिंगिंग पे कोई थोड़ा बहुत असर पड़ता है, तो अभी जाके कमेंट्स में मुझे बताइए कि क्या आपको असर पड़ा और किस तरह एक्सपीरियंस आपका रहा। तो आज के लिए इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।